बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अवान होम्योपैथिक सेंटर से डॉक्टर मोहम्मद अरशद अवान आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो हमारा प्रोग्राम है, बहुत सारे मरीज़ हमें पूछते रहते हैं कि डॉक्टर साहब जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती हैं तो अक्सर गले के मसाइल होते हैं, तो गले की कोई ऐसी मेडिसिन बता दें कि अगर हमारे गले में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, गले में दर्द हो जाता है, गले में प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसके लिए कोई मेडिसिन बता दें कि ताकि हमें डॉक्टरों के पास ना जाना पड़े, हमें तकलीफ़ों से बचा रहना चाहिए। गले के हवाले से मैं बताना चाहूँगा कि जैसे ही मौसम तब्दील होता है या गले के मर्ज मुख्तलिफ मौसम में होते ही रहते हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि मेरे पास जो क्लिनिक में जो पेशेंट आते हैं तो मैं उनको कैसे डील करता हूँ और मेरे पास जो आने वाले मरीज़ होते हैं वो कैसे फौरी ठीक होते हैं। पहले तो जब डॉक्टर के पास मरीज़ आता है तो डॉक्टर उसको एक मियाज़मेटिक मेडिसिन देता है, जिसको मैं मियाज़मेटिक मेडिसिन ज़्यादातर मैं मैक्सिमम मरीज़ों को ट्यूबर 1M में लिख देता हूँ। ट्यूबर एक ऐसी मियाज़मेटिक मेडिसिन है कि कोई बैक्टीरिया या कोई भी जरासीम आपके गले में आ गया है और आपके गले को वो प्रॉब्लम पैदा कर रहा है। जिस तरह आप एलोपैथिक डॉक्टर के पास चले जाते हैं तो वो आपको एंटीबायोटिक लिख देता है, तो अगर आपके गले का दर्द है तो आप सिर्फ 1M की थोड़ी सी 1 चम्मच पानी में 5 कतरे डालकर अगर पी लेंगे सिर्फ एक ही दफ़ा, जैसे ही आपको गले का मसला हो जाता है या नज़ला ज़ुकाम का मसला होता है, 1M की एक ही डोज ले लेंगे, बाकी और इसको आपने दोबारा रिपीट नहीं करना है। ये एक डोज आपको ठीक कर देती है। तो ये एक डोज आपने ट्यूबर 1M की लेनी है और उसके बाद आपने 3 मेडिसिन आपने और ले लेनी है। पहली मेडिसिन जो है वो इपरसेल 200 में लेनी है, दूसरी मेडिसिन जो है वो मर्कसाल 200 में लेनी है और तीसरी मेडिसिन जो है वो बेलाडोना 200 में लेनी है। ठीक है, जिन तीनों मेडिसिन से एक में से सुबह, दूसरी में से दोपहर और तीसरी में से रात, 3 दिन तक इस 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम एक मेडिसिन से, एक को सुबह कर लें, एक को दोपहर कर लें, एक को रात कर लें। इस तरीके से आप इस्तेमाल करें। अगर आपको गले का दर्द हो जाता है, आपको गले का इन्फेक्शन हो जाता है, अगर आपके गले में पस पड़ जाती है, तो ये 4 मेडिसिन है। पहली मियाज़मेटिक मेडिसिन और दूसरी ये 3 मेडिसिन आप इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह आपके घर में किसी को भी ये गले का दर्द है तो ये सिर्फ आपने 3 दिन तक इस्तेमाल करनी है। 3 दिन से ज़्यादा इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं होगी। वैसे तो ये मिथ है ना कि होम्योपैथिक बहुत स्लो इलाज करता है, लेकिन एक्यूट बीमारी, अगर आपको एक्यूट बीमारी है तो होम्योपैथी की एक डोज भी काम करती है। तो लिहाजा आप इंशाल्लाह इस प्रोग्राम को सुनने के बाद गले के अमराज से बचे रहेंगे। अल्लाह ताला आपको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।